मेरा नाम प्रभ्गुन कौर है मैं कख्षा दूसरी समय परती हूँ आज 14 सितंबर है जानते हूँ क्या है आज हिंदी दिवस है आप सबको हिंदी दिवस की बहुत सारी शुप कामने आज मैं आप सबके सामने एक कवीता सुनाने जा रही हूँ उस कवीता का नाम है हिंदी बड़ी महबत भड़ी है जिसमें जिससे जूड़ी हर आशा है मिस्री से भी मीथी है जो हमारी हिंदी भाशा है हिंदी भाशा भाव मिलाती हिंदी भासा चेरे खिलाती हर और मुझको हिंदी दिखती कलम मेरी बस हिंदी लिखती बड़ा रही सब की सान हिंदी ही मेरी पहचान सारे बारत्वासी मिलकर हिंदी का गुनगान करें सारे बारत्वासी मिलकर हिंदी का गुनगान करें फर्ज हमारा यही है बनता हिंदी का सम्मान करें धन्यवाद आप सबको हिंदी दिवस की बहुत सारी शुक्कन है और आज मैं हिंदी दिवस की उपलक्ष पर एक कविता प्रसूत करने जा रहा हूं जन जन की भाषा है हिंदी भारत की आशा है हिंदी जिसने पूरे देश को जोड़े रखा वो मद्बूत धागा है हिंदी हिंदुस्तान की गौरव गाथा है हिंदी एक ताकी अनुपम परमपरा है हिंदी जिसके बिना हिंद थमजाए ऐसी जीवन रेखा है हिंदी जिसने काल को जीत लिया ऐसी काल जाई है हिंदी सरल शब्दों में कहां जाए तो जीवन की परिभाशा है हिंदी आप सबको मेरा नमस्कार मैं माने अता से ना काक्षा छट्वी की चात्रा और आज मैं आप सबके सामने एक वक्त अब्य प्रस्तुत करने जा रही हूँ आप सबको हिंदी दिवस्की हार्दिक हार्दिक चुपकामना है समविदान सबा के अनुसार 14 सितंबर 1949 को देवनागरी लीपी में हिंदी को भारत की अधिकारिक बाशा के तौर पर स्विकार किया गया था इस दिन देश के पहले प्रधान मंत्री पंड़ जाना नहर्यू की सरकार ने हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया था अधिकारिक तौर पर पहला हिंदी दिवस 14 सितंबर 1903 को मनाया गया था इसी के साथ मैं अपना वक्त दव्य कतम करती हूँ आज जब को मेरा एक और बार नमस्कार धन्यवाद नमस्कार मेरे बुरुजन और मेरे प्यारे मित्रुप मेरा नाग सिधार्च अग्मानी है मैं कप्छा दुजरी परता हूँ सबसे पहले आप सबी को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुकार में हम हर साल हिंदी दिवस 14 सप्टेब्मर को मनाते हैं हिंदी दिवस के इस अपसर पर छोटी सी कविता प्रस्तूत कर दे जा रहा हूँ इसका शिक्षक हिंदी भासा है हिंदी मेरी शान है हिंदी बिनना कुछ यहां हिंदी मेरी जान है हिंदी ही तो मा की भासा हिंदी से मंतमान है हिंदी से पैचान भारत की हिंदी मेरी जान है हिंदी से सुबह मेरी हिंदी से मेरी शान है ना कभी हिंदी सुनो तो लगता सब सुनशान है। हिंदी देती सब कुछ हिंदी देती ग्यान है। तुम भेंदे बोलो हम भेंदे बोले लगता भारत महान है। हिंदी अब अल्पा से शुरू होती आक्री में देती ग्यान है। हिंदी ही तो भारत की बोली हिंदी से मुंकर हिंदी मेरी जान है हिंदी दो राष्ट्र भाष्चा जिस पे हमें मान है सबसे सराई सब्ष्यानों की ये भारत की शान है बड़ों के लिए आदर इस पे छोटों के लिए प्यार है हिंदी ही तो हिंदी से बड़ा हिंदुस्तान है आखरी में मेरा इत्ताहान है तो चलो अपनी राष्ट भाष्चा को सराखों पर बैठाए आज एक संबिल कर हिंदी में वस्पताए जैही धन्यवाद नमस्कार आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुपकामना है हिंदी दिवस पर मैं एक कविता प्रसुत करने जा रही हूँ एक डोर में सब को जो है बानती वह हिंदी है हर भाषा को सगी बेहन जो मानती वह हिंदी है भरी पूरी हो सभी बोलियां यही कामना हिंदी है गहरी हो पैचान आपसी यही साधना हिंदी है सौत विदेशी रहे नरानी यही भावना हिंदी है तत्सम तत्भव देशे विदेशी सब रंगों को अपनाती जैसे आप बोलना चाहे पही मधूर वह बन जाती नए अर्थ वे रूप धर्ती हर प्रदेश की मिट्टी पर खाली पीली बूम मरती मुंबई की चौपाटी पर चौरंगी से चली नवेली प्रिती पियासी हिंदी है बहुत बहुत तुम हमको लगती बोली भाली हिंदी है उच्च वर्ग की प्रिय अंग्रेजी हिंदी जन की बोली है वर्ग भेट को खत्म करेगी हिंदी वह हम जोली है सागर में मिलती धाराएं हिंदी सबकी संगम है शब्ध नाद लिपी से भी आगे एक भरोसा अनुपम है गंगा कावेरी की धारा साथ मिलती हिंदी है मैं सेफी नायर कक्षा 12 CIP 2 पूरे देश को जोड़ा हो मत्तु तागा है हिंदी सरल संटों में कहा जाए तो जीवन की परिभाशा है हिंदी मारतमा की शान है हिंदी हिंदूस्तां का मान है हिंदी वानी का वरदान है हिंदी हम सबका आधार है हिंदी सरल संटों में कहा जाए तो हर भातिया का पहचान पन्देरी बीड देन खुब कर दोदीन